हेलो फ्रेंड, वेलकम बैक टू माय चैनल। एंड मैं आज आपके लिए एक डिफरेंट ही वीडियो लाया हूँ, जो कि आज मैंने अपने लिए बाइक राइडिंग की मैं सोच रहा था, मोटो व्लॉगिंग करने की। तो मैंने एक हेलमेट चिन माउंट मंगाया था, उसी की अनबॉक्सिंग करते हैं। एक्चुअली अभी मैंने पेपर तो अनरैप कर दिया था पहले। प्रोडक्ट देखते हैं ये कैसा है, निकलता है। तो वेलकम है गाइस, अभी मैंने अनबॉक्स कर लिया है। इसमें से 3 प्रोडक्ट निकले। फर्स्ट ऑफ ऑल जो आप देख रहे हैं ये वाला, ये हमारा मेन चिन माउंट है। देन उसके साथ माउंट मोबाइल होल्डर एंड एक क्लिप रहेगा। यार सीरियसली बताऊं तो ये जैसे मैंने सोचा था उस हिसाब का क्वालिटी तो मेरे को लगा नहीं, क्योंकि इसके रबर भी मेरे को नॉर्मल प्लास्टिक टाइप रबर लग रहे हैं। रबर नहीं लग रहे, प्लास्टिक टाइप, थोड़ा स्लिपरी है। एंड जो ये वाली क्लिप है ना, ये फिक्स करने पे इसमें जो मेन होल्डर माउंट है, लाइक जैसे ये वाला क्लिप यहाँ पे लगेगा तो ये प्रॉपर है ना, ग्रिप लॉक नहीं हो रही इसकी। हाँ जी, तो ये प्रॉब्लम इसमें आ रहा है। तो शायद हो सकेगा मैं इसको रिटर्न कराऊंगा, फिर दूसरा ऑर्डर करूंगा। चलिए, ये मैंने मंगाए थे ऑटो 5 ब्रांड के, मीशो ऐप से ऑटो 5 ब्रांड के मंगाए थे। बट इतना मेरे को लग नहीं रहा अच्छी क्वालिटी। प्लास्टिक भी देखोगे आप, ये देखिए, फोकस लेते हैं, देखिए इतना कुछ अच्छी नहीं है क्वालिटी। स्ट्रैप तो ठीक है, जैसे होने चाहिए थे, अच्छे हैं। बट ये रबर भी इतना कुछ रबराइज है टाइप, हार्ड प्लास्टिक। एंड ये वाला मैट पार्ट और ये वाला जिसमें हम होल्ड माउंट करेंगे अपने फ़ोन को, तो ये भी, इसकी भी ना स्प्रिंग और जो थोड़ी ब्रॉडनेस है, लाइक इसके हिसाब से यहाँ पे फिट नहीं हो रहा, थोड़ा आगे को ही आ रहा है। और ये लूज़ है बिल्कुल, इतना मेरे को लग नहीं रहा कि हो कर पाएगा फ़ोन को। ठीक है गाइस, तो आज की वीडियो में इतना ही। बाकी नेक्स्ट मैंने एक और प्रोडक्ट अपना मंगाया है, वो आपको नेक्स्ट वीडियो में अनबॉक्स करके दिखाऊंगा उसका। ओके।